तो सभी को मैं स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में। आज मैं हूँ तन्मय दास और आप देख रहे हो गैरेज गुरु जी। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि आज का वीडियो है वो एक छोटे से प्रॉब्लम की वजह से एक बड़ा खर्चा बच गया। क्योंकि कस्टमर जो जब गाड़ी को चला रहा था, क्या हो रहा था, जब भी कस्टमर गाड़ी में एक्सीलरेशन करता है तब गाड़ी से भयंकर नॉइज आता है इंजन से। तो उसकी वजह से कस्टमर गाड़ी को लेके आए। अगर गाड़ी को कस्टमर बहुत ज्यादा चला लेता तो आज कस्टमर का पॉकेट खाली होना एकदम पक्का था। तो आज उसको हम लोग शेयर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो ये जो गाड़ी है वेनूस सीआरडी इंजन है। इसमें कस्टमर कंसर्न यही है कि जब भी हाई एक्सेलरेशन देता है तो उस कंडीशन में गाड़ी से इंजन के साइड से एक मेटालिक नॉइस सेंसर करके एक आवाज आ रहा है। तो मैं एक बार रेस करता हूँ, आप लोग देखिए। ये देखिए हुआ। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सुनाई दे रहा होगा। तो गाड़ी को एक बार मैं सामने से दिखाता हूँ आप लोगों को। थोड़ा रेस दो तो गाड़ी को, बड़ा बड़ा करके रेस दो। तो मैं हर वीडियो में आप लोगों को यही बताता हूँ, कोई भी डायग्नोसिस करने के टाइम पे आप लोग हर वक्त स्कैनर से फर्स्ट जो है आप डीटीसी कोड स्कैन करिए। और आपका जो क्लस्टर है गाड़ी का, उस क्लस्टर में अच्छी तरह देखिए कोई भी लाइट जल रहा है कि नहीं। ऐसा कोई चीज़ आपको लग रहा है कि डिफेक्ट है तो उसका अच्छे से ऑब्जर्व कीजिए। जैसे कि मेरे इस गाड़ी का क्लस्टर में कोई कोई इंडिकेशन लैंप ऐसे जल नहीं रहा है इंजन से रिलेटेड। और जो फॉल्ट है, कोई फॉल्ट नहीं आ रहा है। वो जो एक दिखा रहा है वो एक अपडेट है, इश्यू अपडेट है। तो जो भी हो, अभी गाड़ी में कोई फॉल्ट ऐसा कुछ नहीं है जिसकी वजह से आवाज़ हो पर कुछ हो। तो अभी जैसे कि ये जो प्रॉब्लम हो मैकेनिकल प्रॉब्लम हो सकता है, फॉल्ट नहीं है तो अभी मैकेनिकल प्रॉब्लम हो सकता है। तो जैसे कि आप लोग अभी देख सकते हैं, मेरा इंजन जो है वो स्टार्ट है। गाड़ी का इंजन अभी स्टार्ट है। ठीक है, गाड़ी का इंजन भी अभी स्टार्ट है। तो सबसे पहले मैं एक बार काम करूंगा कि सिर्फ टर्बो से, मुझे लग रहा है कि टर्बो से आवाज हो रहा है। तो टर्बो का जो वेस्टेज एक्चुएटर है उसका वैक्यूम लाइन मैं एक बार खोल लूंगा। ठीक है, तो जब भी मैं इसको खोलूंगा इसमें से एक वैक्यूम होना चाहिए। ठीक है, और लगाने के टाइम में जब मैं लगाऊंगा तो जो रॉड आप देख रहे हैं एक्चुएटर का, वो मूव होना चाहिए। जैसे कि अभी मैं खोल रहा हूँ और लगा रहा हूँ, लेकिन आप देख सकते हैं जो रॉड है उसका कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है। ठीक है, तो हो सकता है ये जो एक्सीटर है खराब हो, या फिर आपका जो वैक्यूम लाइन है, जैसे ना जो वैक्यूम बूस्टर होता है, मतलब सॉरी वैक्यूम पंप होता है, तो वैक्यूम पंप वो वैक्यूम करता है, लाइन में आप वैक्यूम क्रिएट करता है। तो वैक्यूम पंप हो सकता है खराब हो सकता है, लाइन में प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर ये जो वैक्यूम एक्चुएटर है इसमें प्रॉब्लम हो सकता है। उसके लिए पहले देखना होगा कि आपका जो पाइप है इसमें वैक्यूम हो रहा है कि नहीं। ठीक है, तो मुझे जो दिख रहा है वैक्यूम नहीं हो रहा है। मैं एक बार आप लोगों को शेयर भी करता हूँ। तो वैक्यूम आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए सबसे अच्छा उपाय है कि थोड़ा पकड़ो। तो सबसे अच्छा उपाय है कि वैक्यूम लाइन के सामने एक कागज रख दो। देखिए मैं कागज रख लो, लेकिन कागज वो नीचे गिर जा रहा है। ठीक है, नीचे एकदम नीचे ही पड़ेगा ऐसे। जो भी हो, तो वैक्यूम नहीं हो रहा है। तो वैक्यूम हो सकता है आपका वैक्यूम पंप जो है वो खराब हो सकता है, अभी वैक्यूम लाइन में जाम हो सकता है, या फिर वैक्यूम जो एक्चुएटर है तो वैक्यूम एक्चुएटर में फॉल्ट हो सकता है, या फिर इलेक्ट्रिकल कोई फॉल्ट है। तो उसको पहले आइडेंटिफाई करेंगे। तो उसके लिए फर्स्ट जो है आप ये जो वैक्यूम पंप है उससे क्या होता है, वैक्यूम फर्स्ट जो लाइन आपके एक्चुएटर में आ रहा है, मतलब एक्चुएटर का इनलेट लाइन है, ये वाला आउटलेट लाइन है, जिससे होते हुए कि ना आपका जो वैक्यूम मतलब टार्बो का जो वेस्टेज एक्चुएटर है उस तक जा रहा है। तो फर्स्ट इनलेट लाइन तक चेक करेंगे कि वैक्यूम हो रहा है कि नहीं। उस लाइन को आप खोलिए और जस्ट सिंपली हाथ डाल के देखिए कि वैक्यूम है कि नहीं। तो मैं एक बार आप लोगों को दिखा भी लेता हूँ। तभी मैं इसको जस्ट लगाया, देखिए तो लग गया है। छोटा कर देते थोड़ा, देखिए
बैठा हुआ है। लेकिन मैं अभी इस पाइप को लगाता हूँ जो कि ना आपके एक्चुएटर में इनलेट हो रहा है। अभी एक्चुएटर से आउटलेट वाला जो पाइप है इसको मैं एक बार खोलूंगा और इसमें लगाऊंगा, तो देखिए लग नहीं रहा है, गिर जा रहा है। जब भी मैं लगाता हूँ वो गिर जाता है, ठीक है। तो एक्चुएटर से वैक्यूम पास नहीं हो पा रहा, मतलब एक्चुएटर में दिक्कत है, जिसकी वजह से पूरा लाइन में वैक्यूम बना नहीं और आपका जो वेस्टगेट एक्चुएटर है वो काम नहीं कर रहा, जिसकी वजह से आवाज हो रहा है, ठीक है। अभी ये एक्चुएटर काम नहीं कर रहा है, उसको मैं एक बार देखूंगा। तो सबसे पहले हम लोग इस जो एक्चुएटर है इसका वायरिंग को हम लोग चेक करेंगे, ये वायरिंग सही है कि नहीं। तो इसके लिए पहले मैं एक बार इसका कनेक्टर जो है खोल लेता हूँ और गाड़ी का इग्निशन मैं ऑन कर देता हूँ। तो मैंने गाड़ी का इग्निशन ऑन कर दिया। इसके बाद इसमें क्या होता है, ये जो दो पिन वाला लाइन है इसमें, जैसे कि ये वाला जो एक्चुएटर है एक सोलिनॉइड बेस्ड एक्चुएटर है, मतलब इसको काम करने के लिए इसके लिए 12 वोल्ट और एक ग्राउंड चाहिए। तो जब भी इसमें पावर और ग्राउंड आएगा ये सोलिनॉइड एक्टिवेट हो जाएगा और जो वैक्यूम आप इस लाइन से आ रहा था उस लाइन को जस्ट एक बल्ब की तरह काम करता है। ये जो वैक्यूम इस लाइन में था उसको भी इस लाइन में पास कर देगा, मतलब इसको आने देगा। तो ये जो बल्ब है वो खुल जाएगा। तो ये सोलिनॉइड एक्चुएटर इसको काम करने के 2 वायर की जरूरत होता है, एक पावर और एक ग्राउंड। तो हम उसी 2 चीज को हम चेक करेंगे इस 2 पिन में। तो सबसे इजी होगा कि आप जस्ट आइडेंटिफाई करने के लिए आप टेस्टर यूज कर सकते हैं या फिर आपकी मर्जी आप मल्टीमीटर भी यूज कर सकते हैं। तो ज्यादा श्योर होने के लिए आप इसमें टेस्ट लैम्प लगाइए। तो देखेंगे जब भी आप टेस्ट लैम्प लगाते हैं तो टेस्ट लैम्प जो है जलना चाहिए। तो देखिए आप टेस्ट लैम्प जल रहा है। तो दूसरा जो एक चीज मैं आप लोगों को शेयर भी कर देता हूँ, तो मल्टीमीटर में जो है वो 12 वोल्ट आपका होना चाहिए। तो देखिए 12 वोल्ट आ रहा है मल्टीमीटर में, ठीक है। तो इसका मतलब मेरा जो वायरिंग है वो सही है, ठीक है। जो दिक्कत हो रहा है हो सकता है इस एक्चुएटर से हो। तो इसके लिए जो एक्चुएटर का जो रेजिस्टेंस है उसको आपको चेक करना है, क्योंकि जो सोलिनॉइड बेस्ड कोई भी एक एक्चुएटर हो कोई भी चीज हो, तो अगर वो सोलिनॉइड बेस्ड होता है तो उसमें आप उसका रेजिस्टेंस चेक करके उसको कंफर्म कर सकते हैं कि वो एक्चुएटर आपका सही है कि नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो मल्टीमीटर है उसको 200 ओम में सेट करना है। फिर जाके पहले जो काम होता है मल्टीमीटर खुद का रेजिस्टेंस क्या है वो देख लेना। तो इसका जो रेजिस्टेंस 0.04 ऐसे 5 आ रहा है, तो उसको हम लोग जो वैल्यू है उससे माइनस कर देंगे। तो जितना पुराना मल्टीमीटर होता है उसका रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। तो भी 2 पिन में जो है उसको लगाना है आपको। तो मैं भी लगा रहा हूँ, 1 मिनट। हाँ, तो अभी देख सकते हैं जो रेजिस्टेंस आ रहा है 18.9 ओहम आ रहा है, जो कि ना स्पेसिफिकेशन के हिसाब से एकदम सही है। तो मेरा जो एक्चुएटर है उसमें भी दिक्कत नहीं है। तो मैंने पर्सनली चेक किया, आप देखिए जो कनेक्टर है टूटा हुआ है। अच्छे से दिखाओ, सामने लेके आओ। जो कनेक्टर हुआ है वो टूटा हुआ है, मतलब बाहर कोई किसी ने इसको छेड़ा है जिसकी वजह से कनेक्टर जो है टूटा हुआ है। तो हो सकता है इसके अंदर से प्रॉब्लम हो, इसका पिन जो लूज कांटेक्ट हो जा रहा है। तो अब अभी उसको हम लोग चेक करेंगे। दूसरा, तो अभी जैसे मैंने इसको खोला तो मुझे ऐसा कुछ अलग से नहीं मिल रहा है, लेकिन मुझे जो मिला कि आप देखिए इसके अंदर अच्छे से देखिए जो पिन है, ये पिन ज्यादातर लूज कांटेक्ट के चांसेस बहुत कम रहते हैं। लेकिन ये जो पिन के बीच में जब से पिन घुसेगा ना उस जगह पे देखिए कार्बन जैसा कुछ डिपॉजिट हो चुका है। हो सकता है उसकी वजह से जो कांटेक्ट पॉइंट हो वो सही से कांटेक्ट नहीं हो रहा है, जिसके चलते क्या हो रहा है कि एक्चुएटर काम नहीं कर पा रहा है और जो लाइन में वैक्यूम होना चाहिए वो वैक्यूम नहीं हो रहा है, और एक्चुएटर टर्बो का जो एक्चुएटर है वो भी काम नहीं कर पा रहा है। तो मैं एक बार इसको क्लीन करूंगा और लगा के आप लोगों को दिखाऊंगा। अभी मैं इस एक्चुएटर को बहुत अच्छी तरह से क्लीन करके बिठा भी दिया हूँ। तभी गाड़ी स्टार्ट करके देखते हैं कि जो आउटपुट लाइन है एक्चुएटर से उसमें वैक्यूम हो रहा है कि नहीं, ठीक है। तो मैं एक बार गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ। मैंने गाड़ी को स्टार्ट कर दिया। ये फर्स्ट जो है इसको आप देखिए वैक्यूम हो रहा है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं वैक्यूम हो रहा है। अभी कागज़ लगा के देखेंगे। देखिए मैंने
इसको दिया, अगर गिर ही नहीं रहा है मतलब वैक्यूम हो रहा है। ठीक है, ठीक है, समझ में आ रहा है। कभी इसको अभी पूरा लाइन में वैक्यूम हो रहा है, वो भी एक बार मैं चेक कर लेते हैं। तो मतलब अभी एक्चुएटर काम कर रहा है। जो दिक्कत हुआ था तो कनेक्टर के अंदर जो सल्फर डिफ्यूजन हो गया था, जिसके वजह से कनेक्शन ठीक से नहीं हो रहा था, और आपका जो ये एक्चुएटर है ये एक्चुएटर काम नहीं कर पा रहा था, जिसकी वजह से वैक्यूम आगे पास होने नहीं दे रहा था। तो अभी वैक्यूम हो रहा है, तो मैं इसके ऊपर लगाऊंगा और फिर वो जो आपका टार्बो का वेस्टेड एक्चुएटर है उस तक वैक्यूम हो रहा है कि नहीं उसको भी देखूंगा। तो मैं एक कागज़ लेके इसके मुंह में ऐसे लगा दूंगा, तो आप देख सकते हो वैक्यूम जो है वो प्रॉपर हो रहा है। अभी तो एक चीज़, आप जब भी ऐसे प्रॉब्लम फेस करें तो एक बार ऐसे आप इसको देख लें कि जब भी मैं इसको लगाता हूँ तो देखिए रॉड मूव होना चाहिए। देखिए रॉड आ रहा है, चला गया, आ रहा है बाहर, चला गया, फिर से करता हूँ, आ रहा है बाहर, फिर से चला गया, आ रहा है बाहर, फिर से चला गया। ऐसे आप इसको एक बार में चेक भी कर सकते हो। तो मैं अभी इसको लगा देता हूँ और रेस करके देखता हूँ, एक्सलेशन करके देखता हूँ कि प्रॉब्लम जो था वो हो रहा है कि नहीं। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सुनाई दे रहा होगा, कोई आवाज़ ऐसा नहीं है। ठीक है, अभी बाहर से भी करते हैं। तो अभी चंदन रेस दो, अभी देखिए बाहर से, हाँ रेस दो। तो वो जो पहले नॉइस था वो अभी नहीं हो रहा है। ठीक है, छोड़ दो, छोड़ दो, ठीक है, छोड़ दो। तो आज ये जो प्रॉब्लम आज आप लोगों ने देखा, तो ये प्रॉब्लम लेके भी अगर कस्टमर बहुत ज्यादा चला लेता तो टर्बो टूटने का चांस बहुत ज्यादा था, मतलब खर्चा बहुत ज्यादा हो सकता था। तो कस्टमर बहुत अच्छा किया कि गाड़ी को बहुत जल्दी आवाज सुनते ही लेके आए, तो मैं उसको डायग्नोस किया और जो प्रॉब्लम वो सॉर्ट आउट भी हो गया। अभी ये प्रॉब्लम क्यों है, ये आवाज क्यों आ रहा है, इस छोटे से एक्चुएटर की वजह से इतना ज्यादा आवाज क्यों हो रहा था, अभी मैं उसको ही बताता हूँ कि गाड़ी में टर्बो में जो एक एक्चुएटर लगा होता है वो आपका वेस्टगेट एक्चुएटर होता है, जो कि ना क्या करता है कि आपके टर्बो क्या करता है, जब भी आप एक्सीलेटर देते हो वो ज्यादा एयर खींचता है, इनटेक में प्रेशर ज्यादा बनाता है, जिसमें क्या होता है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी बहुत अच्छा होता है। लेकिन ये जो गाड़ी है वो वेस्टगेट एक्चुएटर काम नहीं कर रहा था, इस वजह से क्या हो रहा है, जो प्रेशर है वो रिलीज नहीं हो पा रहा था। मतलब जब आप एक्सीलरेशन देते हो तब जो इनटेक में प्रेशर बन रहा है अगर वो एक्सेसिव हो जाए, उसको जस्ट वेस्टगेट एक्चुएटर खुल जाता है, वो प्रेशर रिलीज हो जाता है, वही नहीं हो रहा था, जिसकी वजह से क्या हो रहा था, जिसके चलते इनटेक में प्रेशर बहुत ज्यादा हो रहा था। इस वजह से जो फैन ब्लेड है बहुत ज्यादा जोर से घूम रहा था, जिसके लिए वो लुब्रिकेशन जो है वो प्रॉपर नहीं हो पा रहा था, जिससे चलते जो आवाज है आपको बहुत ज्यादा कानों में लग रहा था। तो वही मैंने उसको पकड़ा कि जो एक्चुएटर है वो काम नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से जो आवाज है वो हो रहा था। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल के साथ बने रहिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। बस आज के लिए इतना ही।